तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब बढ़िया ही हैं दोस्तों। आपके लिए एक और बेहतरीन मंजर खौफनाक वीडियो लाए हैं दोस्तों। ये देखो गाइस, हम कितनी ऊंचाई से गाइस शूटिंग कर रहे हैं दोस्तों, हैवी लोडिंग की गाइस। वहाँ पर दोस्तों क्रेन भी खड़ी है गाइस, और फोर्ड ट्रैक्टर खड़ा है दोस्तों, फुल ट्रॉली लोडिंग के साथ गाइस। तो आपको फुल वीडियो दिखाएंगे दोस्तों, आपको फुल मजा आएगा गाइस। ये देखो गाइस, अब चलते हैं दोस्तों हम इसको करीब लेके गाइस। उसके बाद दोस्तों हम लोडिंग को आराम से निकाल दें, देखते हैं दोस्तों फोर्ड ट्रैक्टर निकाल पाएगा या नहीं गाइस, ये आराम से। तो चलिए दोस्तों, आगे क्रेन भी है, रास्ता काफ़ी कठिन है दोस्तों। ये देखो कितना गोल गोल आकार में दोस्तों सड़क बनी हुई है। तो गाइस बने रहे वीडियो में आप। तो चलिए दोस्तों, बहुत आराम आराम से लेके चलते हैं दोस्तों इसको। गाइस अगर आज हमने यहाँ से पूरे रास्ते पे से आराम से निकाल दिया तो गाइस लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। तो देखते रहिए दोस्तों, वीडियो में आपको फुल मजा आएगा। तो ये देखो दोस्तों, हमने यहाँ से तो इसको निकाल दिया है गाइस। आगे भी दोस्तों आराम आराम से ले जाएंगे, काफ़ी घूमे दोस्तों, इसमें पूरी सड़क दोस्तों बनवाई हुई है दोस्तों, घूम से ही दोस्तों। तो चलिए गाइस लेके चलते हैं आराम से, फुल लोड है दोस्तों ट्रॉली भी। तो ये देखिए दोस्तों, आराम आराम से लेके चलते हैं गाइस इसको। क्या हम दोस्तों निकाल पाएंगे इसको?